मम्मी, ये स्पॉट को अचानक क्या हो गया? ओहो, लगता है स्पॉट मिक्सर की आवाज से डर रहा है। तो अब हम क्या करें मम्मी? ये शांत कैसे होगा? हमें स्पॉट को ट्रीट्स खिलानी पड़ेंगी। ट्रीट्स? हाँ, अब इससे क्या होगा मम्मी? देखो, इस समय स्पॉट डरा हुआ है, तो अगर हम उसे ट्रीट्स खिलाते हैं तो वो खुश हो जाएगा। देखा? जब भी हम मिक्सर चलाएंगे तब हम स्पॉट को ट्रीट्स देंगे। अगर हम ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे स्पॉट समझ जाएगा कि मिक्सर की आवाज होने पर कुछ बुरा नहीं बल्कि अच्छा होता है। ओह,